हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं यूलैक टेक्ट्रॉनिक्स। और दोस्तों यहाँ पे आप डायमंड क्लब का एक ऑडियो मिक्सर देख सकते हैं। कुछ दिन पहले मैंने इस ऑडियो मिक्सर का पावर सप्लाई रिपेयर किया था। और वो वीडियो आपने नहीं देखा तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। और अब जो इसमें प्रॉब्लम आ रहा है मैं आपको दिखा रहा हूँ। सबसे पहले यहाँ पर मैं ऑन कर दे रहा हूँ, ये ऑन है। और यहाँ पर भी देखेंगे कि कुछ पैनल इसमें से जो है निकला हुआ है बाहर। मैं आपको बताऊंगा आगे कि किस कारण से ये बाहर निकला हुआ है। ये देखिए, इसमें मैंने पावर सप्लाई दे दिया है और एक चैनल से मैंने आउटपुट दे दिया है एम्पलीफायर में। ये एम्पलीफायर है ऑडियो इनपुट, तो यहाँ से आउटपुट होता है लेफ़्ट और राइट। तो यहाँ पर मैंने एक चैनल को यूज़ कर रहा हूँ और यहाँ पे इसका ये वॉल्यूम है, मेन वॉल्यूम, ठीक है। देखिए ये वॉल्यूम है, तो मैंने इसको बढ़ा दिया है। उसके बाद ये जो हमारा स्लाइडर होता है मेन वॉल्यूम, जैसे एक पैनल का आपका जो है ये वॉल्यूम हो गया, दूसरे पैनल का ये हो गया, तो सेक्शन बाय सेक्शन सबका एक वॉल्यूम होता है स्लाइडर वाला। तो इसमें बिना किसी सिग्नल के ही कुछ हमिंग जैसा साउंड आता है, जैसे एफएम चलता है। मैं आपको सुना देता हूँ। यहाँ पे कुछ चैनल से ऐसे साउंड आ रहे हैं, देखिए। मैं आपको जूम करके थोड़ा दिखा देता हूँ। देखिए ये जो 12 नंबर का है, ये म्यूट का है। फिर ये चैनल ठीक है, फिर दूसरा चैनल में देखता हूँ। देखिए ये चैनल से भी इस प्रकार का हमिंग आ रहा है, ठीक है, बिना किसी ऑडियो सिग्नल दिए हुए। इसमें मैंने काफ़ी टाइम दिया है, तब मुझे जाकर ये प्रॉब्लम पता चला कि प्रॉब्लम आखिर कहाँ से है। तो जैसा कि यहाँ पे कुछ पैनल मैंने यहाँ से निकाले हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए ये वाला पैनल देख सकते हैं, इसमें यही पैनल लगा होता है और 16 चैनल पे लगभग सेम पैनल होता है। आप यहाँ पे देखेंगे कि 3 पैनल मैंने यहाँ पे निकाल रखा है, सभी में आपको सेम नज़र आएगा। तो इसमें प्रॉब्लम ये था कि हमिंग जो आ रहा था, ये जो 2 आईसी लगे हुए हैं 5532, उसके वजह से ये प्रॉब्लम आ रहा था। तो आपने देखा कि ऑडियो इनपुट दिए बिना ही इसमें जब हम वॉल्यूम को बढ़ाते हैं, यहाँ से स्लाइडर को बढ़ाते हैं, तो हमिंग जो है एफएम जैसा ऑटोमेटिक सुनाई देता है बिना ऑडियो सिग्नल दिए हुए। तो यहाँ पर मैंने क्या किया कि ऑडियो इनपुट मैंने इसमें दिया। उसके बाद मैंने यहाँ से ट्रैक किया कि ऑडियो इनपुट कहाँ से किस कंपोनेंट के थ्रू आगे बढ़ता है। सभी को मैंने ट्रैक करते हुए देखा, तो यहाँ पता चला कि ये जो हमारा 5532 आईसी है, जब ऑडियो सिग्नल इसमें इनपुट होता है और यहाँ से जो आउटपुट होता है कैपेसिटर थ्रू, तो यहाँ से हमिंग जो है स्टार्ट होना शुरू हो जाता है। तो मैंने यहाँ पे दोनों आईसी को चेंज कर दिया है, तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। फिर भी मैं इस प्रॉब्लम को कंफर्म करने के लिए दूसरे पैनल को निकाला और उसमें मैंने आईसी को चेंज करके देखा कि सच में आईसी का ही फॉल्ट है। तो मेरे पास 3255 नहीं था, तो इसके जगह पर 4558 मैंने लगा दिया। आप देख सकते हैं 4558 मैंने लगा दिया। ये भी काम कर जाता है, लेकिन इससे थोड़ा ये महंगा आता है, क्योंकि ये महंगा ऑडियो मिक्सर है, इसीलिए महंगे सेट में 5532 का यूज किया जाता है। यहाँ पे आप देखेंगे कि मैंने मार्केट से काफ़ी सारे ये आईसी लाए हुए हैं, सभी को चेंज करने के लिए। लगभग 16 चैनल है, तो 16 दूना 32 पीस इसमें यूज होगा। एक आईसी जो है लगभग 35 से 40 रुपये में ये मिला है मुझे। बहुत जगह आपको 20, 25, 30 इसी के रेंज में मिल जाएंगे। ये थोड़ा अच्छा कंपनी का है, इसीलिए थोड़ा मुझे कॉस्टली पड़ा है, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया। तो लगभग इसमें भी मैंने 4558 लगाया, तो ये भी ठीक हो गया। फिर दूसरे में भी मैंने लगा कर देखा, तो ये भी ठीक हो गया। तो ये प्रॉब्लम पता चला कि इसमें जो आईसी लगे हैं ऑप एम्प आईसी, इसी का फॉल्ट है। तो अगर आपके पास ऐसा फॉल्ट हो तो आपको यहाँ पे ही चेक करना है। अगर पोटेंशियोमीटर में ऐसा दिक्कत होता है, बहुत लोग ये कहेंगे कि इसमें पोटेंशियोमीटर का प्रॉब्लम है, तो आप नहीं मानेंगे। मैंने इसके सारे पोटेंशियोमीटर भी चेंज कर डाले, क्योंकि कस्टमर का कहना ये था कि पोटेंशियोमीटर भी इसका जो है काफ़ी ओल्ड हो गया है, इसके वजह से आवाज़ कम ज़्यादा पकड़ता है। तो इसलिए मैंने यहाँ पे पहले वाला जितना भी इसमें जो
पोटेंशियोमीटर लगा हुआ था ये स्लाइडर वाला, मैंने ये हटा दिया है क्योंकि ये ओल्ड वाला है, ठीक। और जो न्यू वाला है आप यहाँ पे देख सकते हैं इलकॉन का मैंने लगा दिया है, यहाँ पे इलकॉन का मैंने लगाया है। और पहले जो था ये वाला था, तो मैंने जितने भी चैनल का था मैंने हटा के नए वाले को लगा दिया, क्योंकि कस्टमर का कहना ये था कि इसमें जो स्लाइडर वाला पोटेंशियोमीटर उसको भी चेंज करना है, तो मैंने चेंज कर दिया। अब मान के चलिए अगर पोटेंशियोमीटर में ही खराबी है तो आवाज़ को जैसे हम घटा और बढ़ा रहे हैं उसी टाइम ये करकर का या हमिंग का साउंड आता। जब ये कहीं पे छोड़ देते तो ये नॉर्मली साउंड देने लगता है जब पोटेंशियोमीटर में डस्ट वगैरह चला जाता है। तो यहाँ पे जितने भी पैनल लगे हुए हैं सभी को खोल के आईसी को चेंज कर देंगे। तो मैं यहाँ पे अगर सभी आईसी को चेंज करके दिखाऊंगा तो लगभग वीडियो 1 से 1.5 घंटा का बन जाएगा, क्योंकि सभी पोटेंशियोमीटर को यहाँ पे खोलना है, स्लाइडर को खोलना है। तो ऐसे करते हुए काफ़ी लंबा वीडियो बन जाएगा। तो मैं लास्ट में आपको एक बार चेक करके दिखा दूंगा कि मैंने इसको चेक कर दिया है। और जो प्रॉब्लम मैंने आपको दिखाया था 12 नंबर से 13 नंबर से कुछ ऐसे बढ़ाते थे, तो यहाँ पे देख सकते हैं हमिंग आ रहा था। मैं आपको लास्ट में चेक करके दिखा दूंगा। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे जितने भी पैनल लगे हुए थे ऑडियो मिक्सर में, मैंने सभी को यहाँ पे मैंने निकाल लिया है और सभी में एक ही करके मैं आईसी को चेंज करूँगा। यहाँ पे लगभग आधा घंटा सभी को खोलने में लगा है। काफ़ी इसमें नॉब में नट बोल्ट लगे हुए थे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पूरा खाली है और एक एक को मैं चेक करके यहाँ पे सबको टेस्ट करके और आईसी बदलते हुए सबको चेक करते चलूँगा। तो आइए हम फटाफट से समय आईसी चेंज कर लेता हूँ। दोस्तों मैंने यहाँ पे एक पैनल लगाया है, मैं आपको प्रॉब्लम चेक करके दिखाऊंगा। ये मैंने अभी आईसी चेंज नहीं किया है, आईसी चेंज करने से पहले मैं आपको प्रॉब्लम दिखाता हूँ। तो यहाँ पे स्लाइडर मेरा बिल्कुल 0 मैं यहाँ पे कर दूंगा और इसमें हम सप्लाई देते हैं। ये जो फ्लैट रिबन वायर है मैंने इसके थ्रू इसमें मैंने सप्लाई दे दिया है। और यहाँ पे देखेंगे कि एलईडी ग्लो कर रहा है और बंद हो जा रहा है। तो ये जो एलईडी यहाँ पे लगा हुआ है क्लिप का, ये नॉर्मल कंडीशन में ऑफ होना चाहिए। जो कि ये ब्लिंक कर रहा है, ये ब्लिंक नहीं करना चाहिए। और मैं आपको वॉल्यूम को यहाँ पे बढ़ा कर दिखा देता हूँ। ओके, तो ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है इसमें, जबकि किसी भी प्रकार का इसमें ऑडियो सिग्नल नहीं दिया गया है। तो ये इस प्रकार से इसमें हमिंग आ रहा है, ठीक है। तो देखिए जब इसमें प्रॉब्लम होता है तभी ये ग्लो करता है, जब ये बंद हो जाता है तो ये ऑटोमेटिक जो है ऐसा साउंड गैप हो जाता है। ये जो क्लिप का एलईडी है ये नॉर्मल कंडीशन में ऑफ होना चाहिए। तो आपने यहाँ पे प्रॉब्लम देख लिया है, तो मैं यहाँ पे आईसी को चेंज कर लेता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि प्रॉब्लम हमारा सॉल्व होता है कि नहीं। तो यहाँ पे मैं इस आईसी को फटाफट से निकाल लेता हूँ। देखिए दोस्तों, यहाँ पे डिसोल्डिंग पंप से डिसोल्ड करने का ये फ़ायदा है, बहुत ही इजीली ये निकल जाता है आईसी। एक यहाँ पे है और एक यहाँ पे है। देखिए यहाँ पे ये दोनों आईसी है जो कि 5532 है। मैं आपको एक बार फोकस करके दिखा देता हूँ इस पर। देखिए ये 5532 दोनों आईसी लगा हुआ है। तो मैं यहाँ पे इसको हटा दूंगा और जो नए वाले 5532 है मैं इसको लगा दूंगा यहाँ पे। देखिए ये जो नया वाला 5532 है मैं इसमें लगा दूंगा। और यहाँ पे आप देखेंगे कि कोई भी आईसी अगर आप निकालते हैं तो इस पर एक मार्किंग होता है कि आपको आईसी किस साइड से लगाना होता है। तो देखिए यहाँ पे कट का निशान है, किसी किसी में डॉट रहता है। तो यहाँ पे इस प्रकार से लगाया आईसी, ठीक। तो मैं यहाँ पे नए वाले आईसी को लगाकर सोल्डिंग कर देता हूँ। तो दोस्तों मैंने इसमें नए वाले आईसी को लगा दिया है और देख सकते हैं ये अभी म्यूट पे है। और आईसी मैंने चेंज किया है, तो यहाँ पे जो एलईडी लगा हुआ है रेड कलर का, ये हमारा नॉर्मल कंडीशन में ये बंद है। और यहाँ पे देख सकते हैं मैं स्लाइड को जैसे ऊपर करता हूँ तो इसमें किसी भी प्रकार का कोई हमिंग नहीं आ रहा है। मैं यहाँ से भी फुल साउंड कर रहा हूँ, ठीक है।
आप यहाँ पे देखेंगे मैं इधर इसमें ये दे रखा हूँ, तो ये हमारा अब अच्छे तरीक़ा से काम करने लगा है, किसी भी प्रकार का इसमें हमिंग नहीं दे रहा है। ठीक है, तो मैं यहाँ पे इसको निकाल लेता हूँ। इस प्रकार से ये हमारा ओके हो चुका है। तो इसी प्रकार से मैंने सभी पैनल में आईसी को चेंज करके और एक कनेक्टर के थ्रू लगाकर चेक करके तभी मैं रिप्लेस करता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे सभी पैनल में आईसी को चेंज कर दिया है। कुछ पैनल मैंने बाहर ये भी रखे हुए हैं और कुछ पैनल मैंने इसके बॉडी में लगा दिया है। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं 5 पैनल मैंने लगा दिया है, बाकी मैंने खाली छोड़ रखा है। इसको मैं बाद में टाइट कर लूँगा। मैं 5 जो है पैनल आपको चेक करके दिखाऊँगा। पहले जो प्रॉब्लम था आपने गेस किया होगा कि जैसे मैं वॉल्यूम को बढ़ाता था एक अजीब सा हमिंग होता था, लेकिन सभी में मैंने आईसी को चेंज कर दिया है। देख सकते हैं सभी में मैंने आईसी को चेंज कर दिया है, तो ये प्रॉब्लम अब सॉल्व हो गया है। तो आइए हम इसमें सप्लाई देते हैं। और यहाँ पे आप ध्यान से देखेंगे कि सभी को ये जो वॉल्यूम है सभी को मैंने बीच में कर रखा है। ठीक है, यहाँ पे ये ऑन हो गया है। अब किसी भी प्रकार का इसमें कोई हमिंग नहीं है। देख सकते हैं कोई हमिंग नहीं आ रहा है, कोई हमिंग नहीं है। ऐसा नहीं कि मैंने यहाँ से म्यूट कर रखा है। जब ये ऑरेंज कलर का ये ग्लो करेगा तब ये म्यूट हो जाएगा। मैं सॉन्ग को प्ले करके दिखा देता हूँ। सबको मैं मिड पे रख देता हूँ, मतलब सेंटर पे रख देता हूँ। और यहाँ पे देखिए मैंने सॉन्ग इसमें प्ले करके आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे 5 चैनल मेरा अभी चालू है, तो मैं 5 में चेक करके आपको दिखा देता हूँ। मैंने आपको स्टार्टिंग में 12 नंबर को दिखाया था, काफ़ी प्रॉब्लम था। अब यहाँ पे बहुत अच्छा से काम कर रहा है। देखिए ये म्यूट का है, ये वाला जो ऑप्शन है म्यूट का है। जैसे अगर मान के चलिए कि अगर ये कहीं पे सेट है, अगर चाहते हैं कि इसको बंद करना तो आप डायरेक्ट यहाँ से म्यूट कर सकते हो। कॉर्ड निकालने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये ऑप्शन काफ़ी अच्छा होता है। और जैसा कि मैंने आपको रिपेयरिंग के टाइम बताया था कि यहाँ पे जो क्लिपिंग का ये ऑप्शन जो दिया गया है रेड एलईडी, ये नॉर्मल में ऑफ रहेगा। ठीक है, हाई गेन में ये क्लिप करेगा। यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे मैंने हाई गेन किया है तो ये क्लिप कर रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे आपको ये 0 रखना है। जब आपको ज़्यादा गेन की ज़रूरत हो तो आप इसको गेन को एडजस्ट कर सकते हो। बाकी सभी में ये अच्छे से काम कर रहा है। ये दोनों चैनल में अच्छा से काम करेगा। यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे जो पेन का जो ऑप्शन दिया गया रहता है, एक तरह से आप इसको बैलेंस का नाम दे सकते हो, क्योंकि ये बैलेंस का ही फंक्शन काम करता है। अगर ये एक साइड बंद रहेगा तो दोनों में से कोई एक ही चैनल काम करेगा। ठीक है, तो यहाँ पे बहुत अच्छा से काम कर रहा है। देख सकते हैं ये अभी बंद है तो ये चैनल में काम करेगा, इस वाले में। देखिए इस प्रकार से काम करता है। ये बैलेंस का ही होता है, पेन का जो ऑप्शन होता है। ठीक है, तो इस प्रकार से दोस्तों इसमें जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो गया है। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।